गाड़ी बाद में चलती है, इंजन में एक खराबी होती है। गाड़ी खड़ा की बंद कर दिए, अब इंजन कहेगा छोटा कहीं का, बताता भी नहीं है। इंजन में खट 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 खटखटाहट की एक आवाज आती है, उससे इंजन में नुकसान पहुंचता है। इंजनों की जान बचाने के लिए, आपकी गाड़ी का इंजन अच्छा रहे इसके लिए क्या मिला दिया जाता है? इंजन में एक खराबी होती है कि गाड़ी बाद में चलती है, पहले इंजन में आग लग के एनर्जी बन जाता है, तब ना गाड़ी चलेगी। जब आप गाड़ी चला रहे हैं कंटिन्यूअस, तो उसमें इंजन में आग लग रहा है और पावर बन रहा है, आग लग रहा है पावर बन रहा है। आपकी गाड़ी चलते रह रही है तो कोई दिक्कत नहीं, वो पावर बन रहा है, पावर निकल गया। इंजन को कब पता कि आप कब आपका घर आ जाएगा, कब आप ब्रेक मार देंगे, कब आप बंद कर दीजिएगा, उसको तो नहीं पता है। चलते चलते हैं आप दुआरी पे आए, गाड़ी खड़ा की बंद कर दिए, अब इंजन कहेगा छोटा कहीं का, बताता भी नहीं है, बंद कर दिया। इतना ऊर्जा हम बना लिए, बंद कर दिया ये, अब हम ऊर्जा लेके कहाँ जाएंगे? तो वो ऊर्जा को निकालने का प्रयास करता है, तो इंजन में खट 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 खटखटाहट की एक आवाज आती है, उसे कहते हैं अपस्फोटन। क्या कहेंगे? तो बाइक वगैरह में आप सुने होंगे, कुछ दूर पहले चला देंगे, 10-15 किलोमीटर चला देंगे थोड़ा सा, तब खड़ा करेंगे, कट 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 लगेगा ना, कोई लोहे की कांटी से किसी चीज पे कट, कील से, लोहे की कील से किसी धातु पे कटकटा रहा है, समझ में गया? तो उसको देखिएगा, कट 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 की आवाज आएगी, उसको, उस आवाज को क्या कहते हैं? अपस्फोटन। स्कूटी में आता है कि नहीं? स्कूटी में इतनी चूंकि इंजन होता है, उसमें कौन सी है? बाइक में तो आवाज आता है। स्कूटी कितने रखा है? बॉयज में आता है अपस्फोटन, B6 में आता है, BS6 में नहीं आता। स्कूटी का डिजाइन है ऐसा रहता है, स्कूटी चलबे कितना दूर करता है। हाँ, लड़की सबके लिए स्कूटी ठीक है, हल्का होता है ना, संभालने में आसान होता है। इलेक्ट्रिक वाला भारी रहता है, रुकता ही नहीं है। रुकता ही नहीं है। बाप बाप, ये तुम लोग किस दिन सड़क पे निकलो? हम तो कहते हैं कि एक दिन डेट डिसाइड करो, आज यही सब चलेगी सब, उस दिन आदमी ना निकले। है कि नहीं? एक बार हम रोहतास जा रहे थे, तो मेरा ड्राइवर उस दिन नहीं था, तो जहां जा रहे थे उन्हीं के ड्राइवर उन्हीं की गाड़ी में बैठे थे, हमारे ड्राइवर लोग पीछे बैठे थे। तो हम जा रहे थे, तो हम कहे हम अपनी गाड़ी में बैठेंगे, तू कहेंगे मेरी गाड़ी में बैठिए ना सर, डिस्कस करते चला जाएगा। बैठे यहाँ पे, तो अचानक गड़िया साइड रोक दिए, सड़क खाली था। तो हम कहे क्या हो गया? कह रहे हैं महाराज स्कूटी आ रहा है। हम कहे चलिए, डर देख रहे थे कितना भयानक डर। सड़क खाली था, बस एक सिंगल स्कूटी आ रही, साइड लगा दिया। महाराज तुम लोग का खौफ देखो कितना है। तो अपस्फोटन समझ रहे हैं? इंजन से आने वाले खटखटाहट की आवाज को क्या कहते हैं? अपस्फोट। उससे इंजन में नुकसान पहुंचता है, इंजन के पिस्टन, लाइनर, सिलेंडर पे घिसावट आती है, इंजन पे नुकसान करता है। अपस्फोटन अच्छी चीज नहीं है, जबकि सीटेन नंबर का ज्यादा होना अच्छी बात है, ऑक्टेन नंबर का ज्यादा होना अच्छी बात है, लेकिन अपस्फोटन यानी खटखटाहट का ज्यादा आना अच्छी बात नहीं है। आप इसे रोक भी नहीं सकते, आप इसे रोक नहीं सकते। समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है? अपस्फोटन समझ में गया? अपस्फोटन को कम करने के लिए, किसे कम करने के लिए? अपस्फोटन अपस्फोटन को कम करने के लिए ईंधनों में टेट्रा इथाइल लेड मिला दिया जाता है। पेट्रोल और डीजल में क्या मिला दिया जाता है? टेट्रा इथाइल लेड, TEL, टेट्रा इथाइल लेड। क्या मिला दिया गया? टेट्रा इथाइल लेड मिलाने से खटखटाहट अर्थात अपस्फोटन कम हो गया। तो बताइए, इंजनों की जान बचाने के लिए, आपकी गाड़ी का इंजन अच्छा रहे इसके लिए क्या मिला दिया जाता है? टेट्रा इथाइल लेड, TEL, टेट्रा इथाइल लेड।